आज एक डीएम आया मुझे पूछा बर्गर मिल का प्राइस क्या है। मैंने बता दिया मैम डिपेंड करता है चीज़ वाला या विदाउट चीज़। उन्होंने कहा विदाउट चीज़। मैंने बताया 149 ओनली। उन्होंने पूछा डिलीवरी चार्जेस, तो मैंने काम नहीं समझाया मैम अगर आप ऑफलाइन मंगवाते हो तो डिलीवरी चार्जेस अलग होंगे। बस उसके बाद रिप्लाई आया नहीं रहने दो मैं कहीं और देख लूँगी। और सच बोलूँ तो ये चीज़ें थोड़ी हर्ट करती हैं। आजकल लोगों को शायद क्लाउड किचन की रियलिटी समझ नहीं आती। आपको घर जैसा फ्रेश खाना मिल रहा है, हर ऑर्डर फ्रेश बनता है आपके टेस्ट के हिसाब से। रील्स में सब ना ईजी लगता है लेकिन रियलिटी में ये सब मैनेज करना ईजी नहीं होता। बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर कहीं से ऑनेस्टली बना हुआ फ्रेश खाना मिल रहा है तो प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करें। थैंक यू।